अच्छा, मेहमान जब जा रहे होते हैं ना तो सबसे छोटे बच्चे को वैसे ही 150-200 रुपए दे देते हैं ना, तो बच्चा लेता नहीं, मां मना करती, नो बेटे पैसे अंकल को बोलो थैंक यू, नहीं चाहिए पैसे, बोलो चलो थैंक यू नहीं चाहिए, पीछे हाथ कर लेते ना, तो मेहमान जबरदस्ती बच्चे का हाथ पकड़ के रखो बेटा चॉकलेट खा लेना। अच्छा, मेहमान मोहल्ला भी नहीं क्रॉस करते, माँ फटाफट दरवाजा बंद करके बच्चे को घेरती थला, बच्चे की उंगली मरोड़ के ऐसे निकालती है ना 100 रुपया।